एक बार जंगल में भयंकर अकाल पड़ गया। पेड़ सूख गए, नदियां गायब हो गई, जमीन फट गई, खाने को फल न बचे, पीने को पानी नहीं। तब सभी जानवर बहुत चिंतित हो उठे। हाथी ने कहा, अब यहाँ रहना मुश्किल है, हमें नया स्थान ढूंढना होगा। बंदर, भालू और हिरन भी उसके साथ चल पड़े। धूप तेज थी, रास्ता लंबा, मगर सबके दिल में उम्मीद थी। कई दिनों की यात्रा के बाद उन्हें एक हरी भरी घाटी मिली। वहाँ पानी था, पेड़ थे, फल थे। सभी जानवर खुश हो गए और वहीं नया घर बसाकर फिर से शांतिपूर्वक रहने लगे।